सफेद है फ्रीजर का। Thank you.
Yeah, this is in the... Bombayart Society's first Manju show. See, Bombayart Society has always been at the forefront to promote visual art and artists. We have been doing annual art exhibition for many years, almost from the 1888, the year society founded 133 years ago. Now, having said that, this annual show has been, being done from 133 years, but there are many exhibitions and there are many artists, well-known, renowned, and some of our master artists who has never been invited to participate at the Bombayart Society's annual art event. So, Bombayart Society ka hamara jo Manju show ka aim hai, ye to yehi hai ki jo hamare well-known artists है, established artists है, master artists है, ये तो कोई annual art exhibition में they cannot go and participate. So this has been our effort to promote, rather to felicitate and honor the senior artists, established artists from the Maharashtra and Mumbai's world to welcome them and to honor them by putting this exhibition Manju Show 2022. And here there are almost 63 invited artists who have been putting 120 artworks through all these three art galleries. Now when we meet at the Bombay Art Society's committee meeting, this has been at the forefront that there has been some exhibition. Rather, I would like to take here the names. Our joint secretary Ajit K. Chalukar suggested that there has to be some exhibition to promote our master artists, senior artists, and this idea was supported by Vikrant Manjrekar, who has been the exhibition in charge of this Manju show. So this show was put up just to bring some kind of artworks and to honor the senior artists, master artists who have been working in the field of visual art for many years. And here we have invited many senior artists whom, without taking much time, I would like to invite
Sri Swat Bhodkar sir, who has been, you know, the ex-chairman of Lalitkala Academy, and he himself is a senior artist and art writer. Then Vishwanath Sabre sir, who has been, you know, the director of art Maharashtra State. Then here we have the Uttam Pacharne, who is an ex-chairman of Lalitkala Academy of India, New Delhi. And we have Vasudev Kamat sir, who has been renowned artist. I am a fan of his work, and he has been, you know, the president of Sanskar Bharati, one of the prime cultural institution of India. We have our chairman, Chare sir, and then our committee member, Sri Chandresh Yadav, and Vikrant, who has been looking after this show. So I would like to introduce here Sri Bhodkar sir, who would like to talk about combat society and this monsoon show. Thank you. First of all, congratulate combat society for organizing this show. It's a unique show happening for the first time, which is related to the monsoon. हमारे यहाँ इतने सारे कलाकार हुए हैं, लेकिन सबका काम कॉम्बैट सोसाइटी के एग्जीबिशन में लगता है, ऐसे नहीं कुछ भेजते नहीं है सीनियर लोग, तो उनका भी काम लगे, ये भावना इसके पीछे है. और मैं अभिनंदन करता हूँ कि इस प्रकार का प्रयोग आप कर रहे हैं. बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का अगर इतिहास देखा जाए तो 133 साल पूरे हो गए, 133 ईयर्स, एंड बॉम्बे आर्ट सोसाइटी हैज एंटर्ड 134 ईयर्स. बॉम्बे आर्ट सोसाइटी हैज बीन एग्जीबिटिंग कंसिस्टेंटली इवन ड्यूरिंग द सेकंड वर्ल्ड वॉर टाइम, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर टाइम. बॉम्बे आर्ट सोसाइटी हैज नॉट ओनली एग्जीबिटेड, बट दे हैव कॉन्ट्रीब्यूटेड टू द वॉर फंड ऑल्सो. वन कैन सी अ स्पैन ऑफ or the galaxy of artists from all over India, right from Kashmir to Kanyakumari, who have exhibited in this exhibition. I have written one book, part one, History and Voyage, Bombay Art Society. Part two will cover that, and I think a catalog of this exhibition, if Bombay Art Society decides to do, that will be another great contribution. Apart from this, I wish that Bombay Art Society should come up, as they have this beautiful building at Bandra in the heart of the city. Many more activities which will not only promote the youngsters, but Bombay Art Society should also try to promote, also try to encourage the artists from the society who don't have regular don't have regular education. और ऐसे लोगों को भी कला के प्रति अच्छी भावना होती है, कला समझने की वो कोशिश करते हैं, वो खुद कला निर्माण करने का प्रयास करते हैं. तो ऐसे लोगों के लिए भी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी कुछ प्रयास करे, ये बहुत ही बेहतर होगा, जिससे बॉम्बे आर्ट सोसाइटी की तरफ जनता का, हमारे समाज का ध्यान जाएगा और समाज में भी कला की भावना उजागर होगी. इसके साथ मैं सभी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के मेंबर्स का, विक्रांत मांजरेकर जिसने एक एग्जीबिशन क्यूरेट किया है, उनका अभिनंदन करता हूँ. और इस प्रकार की एक्टिविटियाँ अब कोरोना की महामारी के बाद में आप शुरू कर रहे हैं, इसे और जोर शोर से चलाएं और बहुत लोगों को इसका फायदा मिले, ये मेरी शुभकामनाएं. धन्यवाद. सर, आप क्या कहना चाहेंगे, मॉनसून शो पहली बार होने जा रहे हैं और इतने सारे लोग सपोर्ट कर रहे हैं? सर्वप्रथम बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के सभी जो मेंबर्स हैं, सभी पदाधिकारी हैं, तो मैं इनको धन्यवाद देना चाहता हूँ. जैसे सर ने कहा कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी एक अपना, उनका एक इतिहास है इंडियन आर्ट में, उनका एक बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है. जो भी एक्टिविटी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में होती है, उसका रिफ्लेक्शन पूरे इंडिया के आर्ट वर्ल्ड में आ जाता है. तो ये जो एग्जीबिशंस, जो फर्स्ट मानसून शो हुआ है, उसकी वजह से सभी सीनियर्स आर्टिस्ट का काम एक साथ जो देखने को मिला है, तो सबसे अच्छा काम ये हुआ है. सब इसके बाद इस शो के द्वारा जो कॉमन पीपल को भी
बहुत सारे आर्टिस्ट का काम सर ने कहा अभी कि कोरोना के बाद पूरा आर्ट वर्ल्ड थोड़ा रुक गया था, पूरे आर्ट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन सब बंद हो गए थे, लेकिन अभी धीरे धीरे ओपन हो रहा है, तो सभी लोगों के साथ जो इंटरेक्शन है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। दूसरा जो बात इम्पोर्टेंट है कि सोसाइटी के अपने कॉन्ट्रीब्यूशन होता है कि सोसाइटी के लिए भी हमें कुछ करना चाहिए, क्योंकि हम कॉमन पीपल की तरह हमारा आर्ट अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जाए तो उसके लिए भी थोड़ा हम लोग कुछ प्लान कर सकते हैं। हम बॉम्बैट सोसाइटी के साथ मिलकर कुछ प्लान कर सकते हैं, कुछ आर्ट इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर हम लोग कुछ प्लान कर सकते हैं कि विजुअल आर्ट की लैंग्वेज कॉमन पीपल तक पहुँचनी चाहिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। होता क्या है कि बहुत बार आर्ट बहुत एक्सपेंसिव होती है तो कॉमन पीपल वो परचेस नहीं कर पाता था। अगर कुछ इस टाइप के अगर प्लान हम लोग करते हैं कि अफोर्डेबल आर्ट, कि कॉमन पीपल भी आर्ट अफोर्ड कर सकता है, इस टाइप के कुछ शोज या सोसाइटी के द्वारा कुछ होता है तो उसका भी अच्छा एक रिफ्लेक्शन सोसाइटी में जाएगा। मैं सभी पदाधिकारी को थोड़ा मेरे का अनुरोध ये भी रहेगा कि एक हम जैसे कि एक आर्ट एनुअल आर्ट शो होता है उसके बाद हम अपनी जो स्पेस है स्पेस में कुछ रेसिडेंसी अगर प्रोग्राम अगर हम कुछ प्लान करते हैं कुछ शुरू करते हैं तो एक अपकमिंग आर्टिस्ट है जो बॉम्बे में आके उनको कुछ काम कर रहा है उनके लिए स्पेस का प्रॉब्लम होता है, अगर कुछ इस टाइप का अगर हम कुछ रेसिडेंसी शुरू करते हैं तो भी आर्ट के लिए आप जो आने वाले जनरेशन के लिए बहुत विविध पदों के ऊपर रह के उन्होंने इस संस्था को सेवा अपनी दे दी है, लाइफ का एक बहुत बड़ा पार्ट दिया है, काफी भावना जुड़ी है इसके वजह से। इस संस्था में मैं जब आता हूँ तो मेरे अपना घर जैसे लगता है। कॉम्बैट सोसाइटी के पूर्व अध्यक्ष संस्कार भारती के अध्यक्ष देश के माननीय चित्रकार वसुदेव कर्नल जी और राजेंद्र पाटिल जी स्वराज बोलकर जी यहाँ प्रसिद्ध चित्रकार चंद्रजीत यादव और आप सभी मेरे गुरु एम पी पवार रामजी शर्मा और इस कतार में बैठे मेरे क्लासमेट और ललित कला एकेडमी में जिनका अलग अंगों से सहभाग रहता है, कोई जुरी में आते हैं कोई मार्गदर्शन में आते हैं, ऐसे सभी लोगों को यहाँ देख के बॉम्बे आर्ट सोसाइटी ने जो काम किया है उसका देश भर में कितना प्रभाव है ये जनमानस में है। बॉम्बे आर्ट सोसाइटी एक ऐसी संगठना है जिसका नाम दुनिया में है। बॉम्बे आर्ट सोसाइटी एक ऐसी संस्था है ललित कला एकेडमी के पहले आर्ट का अगर प्रमोशन करना है तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का लोग सर्टिफिकेट दिखाते थे, आई हैव ऑनर ऑफ द बॉम्बे आर्ट सोसाइटी। ये कार्य अमृता सरगिल के वहां से चला है, उसके भी पहले चला है। देश विदेश के कलाकार यहाँ से इंस्पायर होते थे, पाकिस्तान के भी कुछ कलाकार थे। कितना बड़ा इतिहास जो संस्था का है, देश के कला क्षेत्र में बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का अपना एक अस्तित्व है, वो हुनर है, वो एक स्टाइल है। जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में पढ़ने के बाद एक तंत्र शुद्ध कला की निर्मिति प्रमाणबद्धता जो पाश्चात्य शैली के साथ जो एजुकेशन यहाँ आया उसका अगर परस्पेक्शन है उसका अगर निर्माण है वो देखने की अगर जगह होती है तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के एग्जीबिशन होते हैं। आज भी ये मापदंड माना जाता है कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में हमने नया क्या देखा, बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में कलाकारों ने नया क्या दिखाया। आज इस उत्सुकता से और इसी आस्था से मैं भी मेरे चेयरमैन के नाते प्रोटेम चेयरमैन के नाते ललित कला के होते हुए भी दो वर्ग यहाँ दिए हैं। ये उत्सुकता है कि मेरे काम के साथ दूसरे लोगों का काम मुझे देखने को मुझे प्रेरणा मिले। आप जैसे मीडिया से देश और दुनिया को ये जरूर जरूर चीज दिखाएगी कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी
जैसी संस्थाएं देश में कितनी है? बहुत कम है। इतना सामाजिक दायित्व निभाने वाले लोग कहाँ है? वो वंबैट सोसाइटी में। यही इंस्पिरेशन लेके राजेंद्र हमारे पाटिल जैसे व्यक्ति वंबैट सोसाइटी के कभी कैटलॉग शुरू करने के लिए आए थे और आज वंबैट सोसाइटी के अध्यक्ष के रूप में एक बहुत बड़ा इस देश में उन्होंने इंडिया आर्ट फेस्टिवल जैसा विजन रखा है और देश के लोगों को एक वेबसाइट की दिशा दी। क्या है बॉम्बे आर्ट सोसाइटी? दिस इज द मदर इंस्टीट्यूट इन इंडियन ओशन। जाने लोग की बॉम्बे आर्ट सोसाइटी की कितनी कितनी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से सेवा दी है, आप इसके बारे में आपको दूसरे कलाकार भी बताएंगे। इस प्रदर्शनी में जो भी लोगों ने भाग लिया है, समाज इसको देखे, बायर इसको खरीदी करे, और नया रूप क्या है? कोरोना के बाद एक दुनिया में युद्ध चला है और कई चीजों के साथ त्रस्त व्यस्त होते हुए जीवन में भी कला एक आनंद देती है। कहते हैं ना कि गली गली में दंगे है, आदमी फिर भी कुंडी में एक गुलाब लगाता है। ये हमने लगाया हुआ गुलाब है, आप इससे आनंद लीजिए। जीवन का, संस्कृति का एक केंद्र है, संस्कृति की सेवा में बॉम्बे आर्ट सोसाइटी देश में आदर्श है, अमल है। सर आप बोलिए। सर बैठा आ जाए, हाँ हाँ नमस्कार। असंख्य 5,000 वर्षापासून आपल्याकडे चातुर्मास पाळण्याची परंपरा आहे मराठीत, तो ये चातुर्मास पद्धति में ज्यादातर विद्वज्जन जो है वो प्रवास नहीं करते, उसका कारण कुछ अलग होगा, लेकिन प्रवास नहीं करते इसलिए विचार मंथन नहीं हुआ, ऐसा कभी हुआ नहीं। तो उसी कारण विद्वज्जन एकत्रित होते थे और उस चातुर्मास में विचारों का आदान प्रदान होता था। ये बहुत पुरानी परंपरा है। तो कला क्षेत्र में भी जब हम पढ़ रहे थे तब से जहांगीर आर्ट गैलरी में या और कहीं मानसून शो होते हैं तो नवोदित कलाकारों का वर्क, उनका काम प्रदर्शित किया जाता था। लेकिन आज बॉम्बे आर्ट सोसाइटी ने जो प्रतिपद प्रतीतिहाश और प्रस्थापित कलाकार है, मास्टर आर्टिस्ट है, उनके कलाकारों का यहाँ प्रदर्शन करने से अनेक नवोदित कलाकारों के लिए एक दृश्य मापन का आदान प्रदान कला क्षेत्र में जो चलता है वो अनुभव करने को मिलेगा, ऐसा मुझे विश्वास लगता है। तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के विद्यमान अध्यक्ष, कमिटी मेंबर्स विक्रांत और सभी जो उनके सहकारी हैं, उन्होंने ये यशस्वता का जो कदम रखा है उनके लिए मैं मन से उनका अभिनंदन करता हूँ। और ऐसे नए नए प्रयोग होते रहे, क्योंकि एनुअल एग्जीबिशन तो एक अलग आकर्षण होता है, लेकिन उसके अलावा भी इस प्रकार का प्रदर्शन के विचारों का आदान प्रदान ये होता रहे तो कला क्षेत्र में जीवन में कोई भी कठिनाई आए, जैसे कोरोना की कठिनाई के बारे में बात करते हैं, लेकिन ऐसे समय में कलाकार का हाथ रुका नहीं, उसका नवनिर्माण, उसकी क्रिएटिविटी, रचना कृति चलती रही। तो ये एक जीवंत उदाहरण है, सभी के लिए प्रेरणा का स्रोत है, ऐसा मैं मानता हूँ। धन्यवाद। सर को बीच में खड़ा करके कर लेंगे। सर ओके सर क्या कहना चाहेंगे, मॉनसून का जो आर्ट शो पहली बार होने जा रहा है, बॉम्बे आर्ट सोसाइटी ने इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया है कोविड एरा के बाद, सर क्या कहना चाहेंगे? मैं प्रोफेसर नरेंद्र विचार हमारे सोसाइटी का इन्होंने बनाया हुआ चेयरमैन। ये मॉनसून शो जो है, मॉनसून शो आज तक मैंने जहांगीर आर्ट गैलरी के बारे में सुना था और कई सुना था, लेकिन ये बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के
उनके क्षेत्र में भी मैंने सुना नहीं था। मैं भी सोसाइटी के साथ बहुत सालों से हूँ, और जब यह विचार हमारी मीटिंग में आया हमारे माननीय सदस्यों ने जब विचार रखा तो ये एक यूनिक ऐसी आइडिया सबको लगी और हम सब लोग ने उनको मान्यता दी। दुनिया में बॉम्बेट सोसाइटी का जो नाम है यानी बॉम्बेट सोसाइटी का एक सर्टिफिकेट मिला कि बॉम्बेट सोसाइटी के फलाना फलाना एग्जीबिशन में मेरा चित्र या कलाकृति मेरी डिस्प्ले हो गई, इसका सर्टिफिकेट भी मिला, तो ये धन्यता मानने वाले बहुत कलाकार हैं। ऐसे जहाँ ऐसे बॉम्बेट सोसाइटी की उनके क्षेत्र में मानसून शो का ये जो पहला शो हो रहा है, और उसको मुझे ज़्यादा खुशी हुई कि हमारे जो बड़े बड़े कलाकार हैं इन सब कलाकारों ने इतना क्या कहते हैं उसको हाँ इंक्रीमेंट करने के लिए अपने अपनी कलाकृतियाँ दे दी, हम लोग बहुत खुश हैं। यानी इसकी इसके लिए मैं उनको धन्यवाद देता हूँ। सब हमारे बड़े कलाकार सब मैं तो उनके उनके सामने बहुत छोटा हूँ, लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ सबको कि आप लोगों ने हमारा सभी कलाकारों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इन्होंने हमारा नाम बहुत बहुत और बढ़ाया है इसी शो के। तो सबको मैं धन्यवाद दे के आप यानी जिन्होंने इसमें पार्ट लिया है उन सबको मैं धन्यवाद अदा करके आपको भी धन्यवाद करता हूँ। थैंक यू सर। तो पीछे आप तो पीछे विजय अमोद बरोबर है। हाँ एक साथ में खड़ो जी सर, एक साथ में एक में होल्ड ऑन सर वन सेकेंड। ओके सर, थैंक सर। कितना स्वागत करता हूँ। सबड़े सर जी का मैं स्वागत करता हूँ सोसाइटी की तरफ से। नमस्ते सर। नमस्ते सर।
विक्रांत मांजरेकर जी बॉम्बे सोसाइटी के अपने आर्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया के जो अध्यक्ष है विजय अथरेकर जी उनका स्वागत करें। चंद्रजीत यादव जी हमारे बॉम्बे सोसाइटी के जो वाइस प्रेसिडेंट है राजेश के सर प्रकाश राजेश के सर का स्वागत करें। सर ये सामने देखिए सर वरिष्ठ शिल्पकार एपी पवार सर का मैं बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के मानसून शो में स्वागत करता हूँ। रामजी शर्मा जी का मैं बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के मानसून शो में स्वागत करता हूँ। राम जी चलिए सर साथ में खड़े रहिए ना विजुअल जी सर साथ में आइए ना सर सामने देखिए सब लोग हाथ पीछे ले यार ओके सर थैंक्स सर एक्शन ऑफ द आर्टिस्ट नॉट ओनली फ्रॉम बॉम्बे बट ऑल ओवर महाराष्ट्र ऑल ओवर इंडिया एंड इट विल ऑल्सो बिकम एन अट्रैक्शन फॉर द आर्ट लवर्स ऑफ अवर कंट्री एंड इंटरनेशनली ऑल्सो आई वंस अगेन कंग्रेचुलेट यू ऑल I declare this exhibition is open. Again, now just now Suhas Golkar sir, who is Dr. Suhas Golkar sir, who is a senior artist and art writer. Rather, I would love him as an art writer because I used to read his articles on art voraciously. Achha, he has written the Bombay Art Society's book History and Poets, Bombay Art Society Part 1. And here today in the Monsoon Show, I would like to declare he has written the first part, History and Poets, after the generous contribution from so many institutions. But we as a Bombay Art Society from last 2 years, after 20 years, are in the profit from last 2 years and every year we are trying to break even and make some kind of revenue to promote art. So I promise Suhas Golkar sir, maybe in 2 or 3 years of Monsoon Show, we will publish the History and Poets Part 2. That is due from Bombay Art Society and Suhas Golkar sir also, because he is going to continue the same History and Poets which he has written as a Part 1. Thank you. And I would like to again thanks all senior artists here, Vishwanath Sable sir, Professor Vishwanath Sable sir, Suhas Golkar sir, Vasudev Kamath sir, and again there is one more little interruption. Arvind Shashikant. Thank you. Golkar sir, thank you. Shashikant Bomawat, the artist who has made this sketch, senior artist of Suhas Golkar, is dedicating that sketch to Suhas Golkar. Thanks. ये पेंटिंग है बॉम्बे कमिटी मेम्बर्स सगळे त्यांना एवढं छान आवडलं आणि पहिल्यांदा बॉम्बे सोसायटी असा बॉम्बे टाइम्स मध्ये आम्ही कंटिन्यू जाहिरात करणार आहे परवा जे काही आमची मोठी स्ट्रीप बॉम्बे टाइम्स मध्ये पूर्ण बॉम्बे दिल्ली आणि ठाणा स्ट्रीप येणार आहे मोठी त्याच्यात एक
आणि तिकडे त्यांचा बुल आहे उत्तम बाजार सरांचा, त्या बुल म्हणले की हे आपली सुरुवात असेल आणि त्यानंतर कंटिन्यू वॉकआउट्स होईल प्रमोशन होईल विजय आणि विजयचं फिल्डिंग कारण सगळे असे म्हणले की आता वॉकआउट्स वगैरे करतो आहे आणि काय झाले सातारमध्ये शो करतात आणि सोसायटीचं जे इंस्टाग्राम लिंक्डइन फेसबुक त्याच्यामध्ये प्रमोशन सुरू आहे आमच्या एवढी अल्टरनेट शो 1 लाख 2 लाख 3 लाख असे रुपये सेल होत आहे अरे ताट्याने योगे चांगले इकडे लोक असतात ते रिपोर्ट करतात की सर बाकी लोक खुश होऊन गेले कारण आपला मेन एम हा होता की बॉम्बॅट्स मध्ये आपल्या गॅलरी पण सेल व्हायला लागले तर प्रत्येक शो मध्ये म्हणजे एकाच शो गॅप असेल पण आणि सेल करून गेले कारण आपलं हे ते आता इथं शो जो लागलाय हा त्याचं प्रमोशन जवळपास 60-70 हजार लोकांपर्यंत ऑलरेडी पोहोचलं आहे ट्विटरमधून वाला कैंसिल हो गया, आउट ऑफ स्टॉक हो गया था, और अभी हाँ चेक करके बताओ। हाँ 30 नंबर तो तुम्हारा 30 ही लगेगा, फिर 34 दे रहा है। मतलब बहुत सारी जगह पे अब आर्ट शो होने लगा है कोविड के बाद से, मतलब बहुत ही रीच बढ़ गई। क्या कहना चाहेंगे सर, क्या वर्ल्ड लेवल पे अगर बात करें आर्ट की तो क्या क्या सिनेरियो है और क्या थॉट प्रोसेस है सर इतने सारे फेस्टिवल के पीछे? अच्छा ऐसा है कि जो हमारी आर्ट एग्जीबिशंस होती है, नॉर्मली आर्ट एग्जीबिशंस तो ऐसे टाइप की होती है जहाँ पे ढेर सारी क्राउड आए गैलरी में, तो जो भी आर्ट गैलरीज है ऑल ओवर इंडिया और मैं तो कहूँगा ऑल ओवर वर्ल्ड, जब हमारे कोविड का जो पिक पे था, अभी कोविड के तो ढेर सारे पिक आ गए, पिक गए, 2-3 बार आए, 2-3 बार गए, कभी लॉकडाउन खुला कभी और लॉकडाउन हुआ, तो
तो ये ऑन ऑफ जो शुरू हो रहा है इसके बीच में जो भी हमें टाइम मिला है, हालांकि अभी जो फिलहाल है जो टाइम बड़ा मिला है हमारा, जो लास्ट कोविड का जो था वो ओमिक्रॉन के बाद मार्च से तो ऑलमोस्ट खुला है, और अभी तो ज़्यादातर हम देखा जाए तो ये चल रहा है कि गैलरीज और जहाँ क्राउड गैदरिंग होती है वो एक्टिविटी अभी फ्लरिश हो रही है। लेकिन ऐसा है कि आर्ट एग्जीबिशन नॉर्मली जो होती है, हमारा सीजन जो होता है आर्ट का सितंबर टू मार्च होता है, अभी फिलहाल जुलाई अगस्त चल रहा है, सितंबर चल रहा है, तो जुलाई अगस्त सितंबर में थोड़ा सा बिकॉज ऑफ मानसून सीजन वी आर लिटिल बिट लो इन टर्म्स ऑफ एग्जीबिशंस, बट अभी खुल रहा है, अभी ऐसा कोई सीजन नहीं बचा है। जब समर में एग्जीबिशन नहीं होते थे, समर में भी एग्जीबिशन हो रहे थे दिल्ली मुंबई बैंगलोर चेन्नई कलकत्ता में, और अभी भी एग्जीबिशन हो रहे हैं, और हमारा जो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का मानसून शो है इसका पर्पज़ तो यही था कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का मानसून शो, हम तो हर बार बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का बड़ा शो लगाते हैं एनुअल आर्ट एग्जीबिशन, जिसमें यंग और एमर्जिंग आर्टिस्ट आते हैं, बट ये हमारा एफर्ट था कि जो एस्टेब्लिश मास्टर आर्टिस्ट है उनको भी कहीं ना कहीं हमें सम्मान देना चाहिए। तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी ने ये पहले से सोचा था कि एक अलॉन्ग विद द एनुअल आर्ट एग्जीबिशन विच इज़ फॉर द यंग एंड एमर्जिंग आर्टिस्ट, वी शुड हैव सम काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म वेयर वी कैन यू नो ऑनर सीनियर आर्टिस्ट, एस्टेब्लिश आर्टिस्ट, मास्टर आर्टिस्ट हु कैन यू नो कम एंड एग्जीबिट हियर, बट देन यू नीड टू रिस्पेक्ट द मास्टर आर्टिस्ट। तो ये हमारा जो मानसून शो है, पहली बात तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का इन्वाइटेड शो है, तो इसमें 63 आर्टिस्ट हमने इन्वाइट किए हैं, जिन्होंने हर एक आर्टिस्ट ने दो आर्टवर्क भेजे, जिसमें स्कल्प्टर्स है, आर्टिस्ट है, पेंटर है। तो एग्जीबिशन हमारा एक फर्स्ट एफर्ट है कि जो हम लोग बॉम्बे आर्ट सोसाइटी द्वारा एस्टैब्लिश और सीनियर और मास्टर आर्टिस्ट को एक सम्मान दें और उनको इन्वाइट करें, और यहाँ पे जिस प्रकार का हमें प्रतिसाद मिला है तो हम तो सोच रहे हैं कि दिस शो विल कंटिन्यू नाउ एवरी ईयर, और हर साल मानसून शो में हम लोग ऐसे ही प्रतिष्ठित एस्टैब्लिश और मास्टर आर्टिस्ट को अलग अलग तरीके से इन्वाइट करते रहे, ताकि इनका काम आर्ट ऑडियंसेस जो हम लोग देखें, मानसून का जो कंसेप्ट है, मानसून का ऐसा है कि द सीजन इज इटसेल्फ ए ब्यूटीफुल, मानसून हैज बीन यू नो रिमेन्स वन ऑफ द प्राइम इंस्पिरेशन फॉर द क्रिएटिव माइंड्स, whether you take you know rainbow in the sky, or you can say you know the completely washed roads reflecting in the night, and then if you say the streets with the street lights with some kind of reflection, so all this ambience you know inspire artistic minds, not only the art world, not only the visual art world, but you know every field. आप देख लीजिए कविताएं जो है मानसून पे सबसे ज्यादा कविताएं बनी है। तो मानसून जो है ऐसा ऋतु है जिससे हम लोग इंस्पायर करते हैं, इंस्पायर होते हैं, और हर एक फील्ड इंस्पायर होता है। तो हमारे एफर्ट यही था कि मानसून में यही चित्रकार शिल्पकार को बुलाए और अपनी कलाकृति यहाँ उनको कहे कि भाई प्रेजेंट करिए। तो दिस इज वंडरफुल एक्सपीरियंस, एंड देन बॉम्बे आर्ट सोसाइटी वुड लाइक टू कंटिन्यू दिस मानसून शो एवरी ईयर। थैंक यू। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। मेरे पास है।
Thank you.
सफेद है ना, सफेद है इसलिए जल्दा। See, Bombay Art Society always been at the forefront to promote visual art and artists. We have been doing annual art exhibition for many years, almost from the 1888, the year society founded 133 years ago. Now, having said that, this annual show has been, been done from 133 years, but there are many exhibitions and there are many artists, well-known, renowned, and some of our master artists who has never been invited to participate at the Bombay Art Society's annual art event. So, Bombay Art Society ka hamara jo monsoon show ka aim hai, ye to yehi hai ki jo hamare वेल्यून आर्टिस्ट है, एस्टेब्लिश आर्टिस्ट है, मास्टर आर्टिस्ट है, ये तो कोई एनुअल आर्ट एग्जीबिशन में देखे ना, गो एंड पार्टिसिपेट। सो दिस हैज बीन आवर एफर्ट टू प्रमोट रादर टू फेलिसिटेट एंड ऑनर द सीनियर आर्टिस्ट, एस्टेब्लिश आर्टिस्ट फ्रॉम द महाराष्ट्र एंड मंगूज वर्ल्ड टू वेलकम देम एंड टू ऑनर देम बाय पुटिंग दिस एग्जीबिशन मानसून शो 2022. And here there are almost 63 invited artists who have been putting 120 artworks through all these three art galleries. Now when we meet at the Bombay Art Society's committee meeting, this has been at the forefront that there has been some exhibition. Rather, I would like to take here the names. Our Joint Secretary Ajit K. Chalukar suggested that there has to be some exhibition to promote our master artist, senior artist, and this idea was supported by Vikrant Manjrekar, who has been the exhibition in charge of this monsoon show. So this show was put up just to bring some kind of artworks and to honor the senior artists, master artists who have been working in the field of visual art for many years. And here we have invited many senior artists whom, without taking much time, I would like to invite Sri Suhas Borukar sir, who has been
you know, the ex-chairman of Lalitkala Academy, and he himself is a senior artist and art writer. Then Vishwanath Sabre sir, who has been you know, the director of art Maharashtra state. Then here we have the Uttam Pacharne, who is the ex-chairman of Lalitkala Academy of India, New Delhi. And we have Vasudev Kamath sir, who has been renowned artist. I am a fan of his work, and he has been you know, the president of Sanskar Bharati, one of the prime cultural institution of India. We have our chairman Chare sir, and then our committee member Sri Chandresh Yadav, and Vikrant, who has been looking after this show. So I would like to introduce here Sri Bhavulkar sir, who would like to talk about Combat Society and this monsoon show. Thank you. First of all, congratulate Combat Society for organizing this show. It's a unique show happening for the first time, which is related to the monsoon. हमारे यहाँ इतने सारे कलाकार हुए हैं, लेकिन सबका काम कॉम्बैट सोसाइटी के एग्जीबिशन में लगता है, ऐसे नहीं कुछ भेजते नहीं है सीनियर लोग, तो उनका भी काम लगे, ये भावना इसके पीछे है. और मैं अभिनंदन करता हूँ कि इस प्रकार का प्रयोग आप कर रहे हैं. बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का अगर इतिहास देखा जाए तो 133 साल पूरे हो गए, 133 ईयर्स, एंड बॉम्बे आर्ट सोसाइटी हैज एंटर्ड 134 ईयर्स. बॉम्बे आर्ट सोसाइटी हैज बीन एग्जीबिटिंग कंसिस्टेंटली इवन ड्यूरिंग द सेकंड वर्ल्ड वॉर टाइम, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर टाइम. बॉम्बे आर्ट सोसाइटी हैज नॉट ओनली एग्जीबिटेड, बट दे हैव कॉन्ट्रीब्यूटेड टू द वॉर फंड ऑल्सो. वन कैन सी अ स्पैन ऑफ or the galaxy of artists from all over India, right from Kashmir to Kanyakumari, who have exhibited in this exhibition. I have written one book, part one, History and Voyage, Bombay Art Society. Part two will cover that, and I think a catalogue of this exhibition, if Bombay Art Society decides to do, that will be another great contribution. Apart from this, I wish that Bombay Art Society should come up, as they have this beautiful building at Bandra in the heart of the city. Many more activities which will not only promote the youngsters, but Bombay Art Society should also try to promote, also try to encourage the artists from the society who don't have regular don't have regular education, और ऐसे लोगों को भी कला के प्रति अच्छी भावना होती है, कला समझने की वो कोशिश करते हैं, वो खुद कला निर्माण करने का प्रयास करते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए भी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी कुछ प्रयास करे, ये बहुत ही बेहतर होगा, जिससे बॉम्बे आर्ट सोसाइटी की तरफ जनता का, हमारे समाज का ध्यान जाएगा और समाज में भी कला की भावना उजागर होगी. इसके साथ मैं सभी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के मेंबर्स का, विक्रांत मांजरेकर जिसने एक एग्जीबिशन क्यूरेट किया है, उनका अभिनंदन करता हूँ. और इस प्रकार की एक्टिविटियाँ अब कोरोना की महामारी के बाद में आप शुरू कर रहे हैं, इसे और जोर शोर से चलाएं और बहुत लोगों को इसका फ़ायदा मिले, ये मेरी शुभकामनाएँ. धन्यवाद. सर, आप क्या कहना चाहेंगे, मॉनसून शो पहली बार होने जा रहा है और इतने सारे लोग सपोर्ट कर रहे हैं? सर्वप्रथम बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के सभी जो मेंबर्स या सभी पदाधिकारी हैं, तो मैं इनको धन्यवाद देना चाहता हूँ. जैसे सर ने कहा कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी एक अपना, उनका एक इतिहास है, इंडियन आर्ट में उनका एक बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है. जो भी एक्टिविटी बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में होती है, उसका रिफ्लेक्शन पूरे इंडिया के आर्ट वर्ल्ड में आ जाता है. तो ये जो एग्जीबिशंस, जो फर्स्ट मानसून शो हुआ है, उसकी वजह से सभी सीनियर्स आर्टिस्ट का काम एक साथ जो देखने को मिला है, तो सबसे अच्छा काम ये हुआ है. सब इसके बाद इस शो के द्वारा जो कॉमन पीपल को भी
बहुत सारे आर्टिस्ट का काम सर ने कहा अभी कि कोरोना के बाद पूरा आर्ट वर्ल्ड थोड़ा रुक गया था, पूरे आर्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सब बंद हो गए थे, लेकिन अभी वो धीरे धीरे ओपन हो रहा है। तो सभी लोगों के साथ जो इंटरेक्शन है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। दूसरा जो बात इम्पोर्टेंट है कि सोसाइटी के अपने कॉन्ट्रीब्यूशन होता है कि सोसाइटी के लिए भी हमें कुछ करना चाहिए, क्योंकि कॉमन पीपल की तरह हमारा आर्ट अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जाए तो उसके लिए भी थोड़ा हम लोग कुछ प्लान कर सकते हैं। हम बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के साथ मिलकर कुछ प्लान कर सकते हैं, कुछ आर्ट इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर हम लोग कुछ प्लान कर सकते हैं कि विजुअल आर्ट की लैंग्वेज कॉमन पीपल तक पहुँचनी चाहिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। होता क्या है कि बहुत बार आर्ट बहुत एक्सपेंसिव होती है तो कॉमन पीपल वो परचेस नहीं कर पाता था। अगर कुछ इस टाइप के अगर प्लान हम लोग करते हैं कि अफोर्डेबल आर्ट, कि कॉमन पीपल के आर्ट अफोर्ड कर सकता है, इस टाइप के कुछ शोज या सोसाइटी के द्वारा कुछ होता है तो उसका भी अच्छा एक रिफ्लेक्शन सोसाइटी में जाएगा। मैं सभी पदाधिकारी को थोड़ा मेरे का अनुरोध ये भी रहेगा कि एक हम जैसे कि एक एनुअल आर्ट शो होता है उसके बाद हम अपनी जो स्पेस है स्पेस में कुछ रेसिडेंसी अगर प्रोग्राम अगर हम कुछ प्लान करते हैं कुछ शुरू करते हैं तो एक अपकमिंग आर्टिस्ट है जो बॉम्बे में आके उनको कुछ काम कर रहा है उनके लिए स्पेस का प्रॉब्लम होता है, अगर कुछ इस टाइप का अगर हम कुछ रेसिडेंसी शुरू करते हैं तो भी आर्ट के लिए आप जो आने वाले जनरेशन के लिए बहुत हेल्प। विविध पदों के ऊपर रह के उन्होंने इस संस्था को सेवा अपनी दे दी है, लाइफ का एक बहुत बड़ा पार्ट दिया है, काफी भावना जुड़ी है इसके वजह से। इस संस्था में मैं जब आता हूँ तो मेरे अपना घर जैसे लगता है। कॉम्बैट सोसाइटी के पूर्व अध्यक्ष, संस्कार भारती के अध्यक्ष, देश के माननीय चित्रकार वसुदेव कर्नल जी और राजेंद्र पाटिल जी, सुहास बोलकर जी, यहाँ प्रसिद्ध चित्रकार चंद्रजीत यादव और आप सभी मेरे गुरु एमपी पवार, रामजी शर्मा और इस कतार में बैठे मेरे क्लासमेट और ललित कला एकेडमी में जिनका अलग अंगों से सहभाग रहता है, कोई जुरी में आते हैं, कोई मार्गदर्शन में आते हैं, ऐसे सभी लोगों को यहाँ देख के बॉम्बे आर्ट सोसाइटी ने जो काम किया है उसका देश भर में कितना प्रभाव है ये जनमानस में है। बॉम्बे आर्ट सोसाइटी एक ऐसी संगठना है जिसका नाम दुनिया में है। बॉम्बे आर्ट सोसाइटी एक ऐसी संस्था है ललित कला एकेडमी के पहले। आर्ट का अगर प्रमोशन करना है तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का लोग सर्टिफिकेट दिखाते थे, आई हैव ऑनर ऑफ द बॉम्बे आर्ट सोसाइटी। ये कार्य अमृता सरगिल के वहां से चला है, उसके भी पहले चला है। देश विदेश के कलाकार यहाँ से इंस्पायर होते थे, पाकिस्तान के भी कुछ कलाकार थे। कितना बड़ा इतिहास जो संस्था का है, देश के कला क्षेत्र में बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का अपना एक अस्तित्व है, वो हुनर है, वो एक स्टाइल है। जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में पढ़ने के बाद एक तंत्र शुद्ध कला की निर्मिति प्रमाणबद्धता जो पाश्चात्य शैली के साथ जो एजुकेशन यहाँ आया उसका अगर परस्पेक्शन है, उसका अगर निर्माण है, वो देखने की अगर जगह होती है तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के एग्जीबिशन होते हैं। आज भी ये मापदंड माना जाता है कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में हमने नया क्या देखा, बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में कलाकारों ने नया क्या दिखाया। आज इस उत्सुकता से और इसी आस्था से मैं भी मेरे चेयरमैन के नाते, प्रोटेम चेयरमैन के नाते ललित कला के होते हुए भी दो वर्ग यहाँ दिए हैं। ये उत्सुकता है कि मेरे काम के साथ दूसरे लोगों का काम मुझे देखने को मुझे प्रेरणा मिले। आप जैसे मीडिया से देश और दुनिया को ये जरूर जरूर चीज दिखाइए कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी
जैसी संस्थाएं देश में कितनी है? बहुत कम है। इतना सामाजिक दायित्व निभाने वाले लोग कहाँ है? वो वंबेड सोसाइटी में। यही इंस्पायरेशन लेके राजेंद्र हमारे पाटिल जैसे व्यक्ति वंबेड सोसाइटी के कभी कैटलॉग शुरू करने के लिए आए थे और आज वंबेड सोसाइटी के अध्यक्ष के रूप में एक बहुत बड़ा इस देश में उन्होंने इंडिया आर्ट फेस्टिवल जैसा विजन रखा है और देश के लोगों को एक वेबसाइट की दिशा दी। क्या है बॉम्बे आर्ट सोसाइटी? दिस इज द मदर इंस्टीट्यूट इन इंडियन ओशन। जाने लोग की बॉम्बे आर्ट सोसाइटी की कितनी कितनी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से सेवा दी है, आप इसके बारे में आपको दूसरे कलाकार भी बताएंगे। इस प्रदर्शनी में जो भी लोगों ने भाग लिया है, समाज इसको देखे, बायर इसको खरीदी करे, और नया रूप क्या है? कोरोना के बाद एक दुनिया में युद्ध चला है और कई चीजों के साथ त्रस्त व्यस्त होते हुए जीवन में भी कला एक आनंद देती है। कहते हैं ना कि गली गली में दंगे है, आदमी फिर भी कुंडी में एक गुलाब लगाता है। यह हमने लगाया हुआ गुलाब है, आप इससे आनंद लीजिए। जीवन का संस्कृति का एक केंद्र है, संस्कृति की सेवा में बॉम्बे आर्ट सोसाइटी देश में आदर्श है। अमल सर आप बोलिए। सर नमस्कार, असंख्य 5000 वर्षापासून आपल्याकडे चातुर्मास पाळण्याची परंपरा आहे। तो ये चातुर्मास पद्धति में ज्यादातर विद्वज्जन जो है वो प्रवास नहीं करते, उसका कारण कुछ अलग होगा, लेकिन प्रवास नहीं करते इसलिए विचार मंथन नहीं हुआ, ऐसा कभी हुआ नहीं। तो उसी कारण विद्वज्जन एकत्रित होते थे और उस चातुर्मास में विचारों का आदान प्रदान होता था। ये बहुत पुरानी परंपरा है। तो कला क्षेत्र में भी जब हम पढ़ रहे थे तब से जहांगीर आर्ट गैलरी में या और कहीं मानसून शो होते हैं तो नवोदित कलाकारों का वर्क, उनका काम प्रदर्शित किया जाता था। लेकिन आज बॉम्बे आर्ट सोसाइटी में जो प्रतिपद प्रतीतिहास और प्रस्थापित कलाकार है, मास्टर आर्टिस्ट है, उनके कलाकारों का यहाँ प्रदर्शन करने से अनेक नवोदित कलाकारों के लिए एक दृश्य मापन का आदान प्रदान कला क्षेत्र में जो चलता है वो अनुभव करने को मिलेगा, ऐसा मुझे विश्वास लगता है। तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के विद्यमान अध्यक्ष, कमिटी मेंबर्स विक्रांत और सभी जो उनके सहकारी हैं, उन्होंने ये यशस्वता का जो कदम रखा है उनके लिए मैं मन से उनका अभिनंदन करता हूँ। और ऐसे नए नए प्रयोग होते रहे, क्योंकि एनुअल एग्जीबिशन तो एक अलग आकर्षण होता है, लेकिन उसके अलावा भी इस प्रकार का प्रदर्शन, फिर विचारों का आदान प्रदान ये होता रहे तो कला क्षेत्र में जीवन में कोई भी कठिनाई आए, जैसे कोरोना की कठिनाई के बारे में बात करते हैं, लेकिन ऐसे समय भी कलाकार का हाथ रुका नहीं, उसका नवनिर्माण, उसकी क्रिएटिविटी, रचना कृति चलती रही। तो ये एक जीवंत उदाहरण है, सभी के लिए प्रेरणा का स्रोत है, ऐसा मैं मानता हूँ। धन्यवाद। सर क्या कहना चाहेंगे, मॉनसून का जो आर्ट शो पहली बार होने जा रहे हैं, बॉम्बे आर्ट सोसाइटी ने इतना अच्छा इनिशिएटिव लिया है कोविड एरा के बाद, सर क्या कहना चाहेंगे? मैं प्रोफेसर नरेंद्र विचारी और इस सोसाइटी का इन्होंने बनाया हुआ चेयरमैन। ये मॉनसून शो जो है, मॉनसून शो आज तक मैंने जहांगीर आर्ट गैलरी के बारे में सुना था और कहीं सुना था, लेकिन बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के
उनके क्षेत्र में भी मैंने सुना नहीं था। मैं भी सोसाइटी के साथ बहुत सालों से हूँ, और जब यह विचार हमारी मीटिंग में आया, हमारे माननीय सदस्यों ने जब विचार रखा, तो ये एक यूनिक ऐसी आइडिया सबको लगी और हम सब लोग ने उनको मान्यता दी। दुनिया में बॉम्बेट सोसाइटी का जो नाम है, यानी बॉम्बेट सोसाइटी का एक सर्टिफिकेट मिला कि बॉम्बेट सोसाइटी के फलाना फलाना एग्जीबिशन में मेरा चित्र या कलाकृति मेरी डिस्प्ले हो गई, इसका सर्टिफिकेट भी मिला, तो ये धन्यता मानने वाले बहुत कलाकार हैं। ऐसे जहाँ ऐसे बॉम्बेट सोसाइटी की उनके क्षेत्र में मानसून शो का ये जो पहला शो हो रहा है, और उसको मुझे ज़्यादा खुशी हुई कि हमारे जो बड़े बड़े कलाकार हैं, इन सब कलाकारों ने इतना क्या कहते हैं उसको, हाँ, इंक्रीमेंट करने के लिए अपनी अपनी कलाकृतियाँ दे दी, हमें बहुत खुश है। यानी इसकी इसके लिए मैं उनको धन्यवाद देता हूँ। सब हमारे बड़े कलाकार सब, मैं तो उनके उनके सामने बहुत छोटा हूँ, लेकिन मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ सबको कि आप लोगों ने हमारा सभी कलाकारों को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इन्होंने हमारा नाम बहुत बहुत और बढ़ाया है इसी शो के। तो सबको मैं धन्यवाद देके आप, यानी जिन्होंने इसमें पार्ट लिया है, उन सबको मैं धन्यवाद अदा करके आपको भी धन्यवाद। थैंक यू सर। तो पीछे आता हूँ, पीछे भैया, अमोद बरोबर एक साथ में खड़ो जी सर, एक साथ में एक में होल्ड ऑन सर, वंस अगेन। ओके सर, थैंक सर। कितना स्वागत करता हूँ। सबड़े सर जी का मैं स्वागत करता हूँ सोसाइटी की तरफ से। नमस्ते नमस्कार।
विकास मांजरेकर जी बॉम्बे सोसाइटी के अपने आर्ट सोसाइटी मीडिया के जो अध्यक्ष है विजय अजरेकर जी, उनका स्वागत करें। चंद्रजीत यादव जी हमारे बॉम्बे सोसाइटी के जो वाइस प्रेसिडेंट है राजेश्वर के सर, प्रकाश राजेश्वर के सर का स्वागत करें। सामने देखिए सर, वरिष्ठ शिल्पकार एपी पवार सर का मैं बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के मानसून शो में स्वागत करता हूँ। रामजी शर्मा जी का मैं बॉम्बे आर्ट सोसाइटी के मानसून शो में स्वागत करता हूँ। राम जी, चलिए सर साथ में खड़े रहिए ना, विजुअल जुदा सर साथ में आइए ना सर, सामने देखिए सब लोग। हाथ पीछे ले यार, ओके सर, थैंक सर। अट्रैक्शन ऑफ द आर्टिस्ट नॉट ओनली फ्रॉम बॉम्बे बट ऑल ओवर महाराष्ट्र, ऑल ओवर इंडिया, एंड इट विल ऑल्सो बिकम एन अट्रैक्शन फॉर द आर्ट लवर्स ऑफ अवर कंट्री एंड इंटरनेशनली ऑल्सो। आई वंस अगेन कंग्रेचुलेट यू ऑल। I declare this exhibition is open. Again, now just now Suhas Dholkar sir, who is Dr. Suhas Dholkar sir, who is a senior artist and art writer. Rather, I would love him more as an art writer, because I used to read his articles on art voraciously. Acha, he has written the Bombay Art Society's book History and Voice, Bombay Art Society Part 1. And here today in the Monsoon Show, I would like to declare he has written the first part, History and Poets, after the generous contribution from so many institutions. But we as a Bombay Art Society from last 2 years, after 20 years, are in the profit from last 2 years, and every year we are trying to break even and make some kind of revenue to promote art. So I promise Suhas Dholkar sir, maybe in 2 or 3 years of Monsoon Show, we will publish the History and Voice Part 2, that is due from Bombay Art Society, and Suhas Dholkar sir also, because he is going to continue the same History and Voice which he has written as a Part 1. Thank you, and I would like to again thanks all senior artists here, Vishwanath Sabre sir, Professor Vishwanath Sabre sir, Suhas Dholkar sir, Vasudev Kamat sir, and again there is one more little interruption. Arvind, Shashikant, Umabai. Thank you. Dholkar sir, thank you. Thank you. You showed me smile. Thank you. Acha, Shashikant Umabai. The artist who has made this sketch, senior artist of Suhas Dholkar, is dedicating that sketch to Suhas Dholkar. Thank you. Thanks. ये पेंटिंग है, एकदम से बॉम्बे सोसायटी मेंबर्स आहेत सगळे, त्यांना एवढं छान आवडलं, आणि पहिल्यांदा बॉम्बे सोसायटी असा बॉम्बे टाइम्समध्ये आम्ही कंटिन्यू जाहिरात करणार आहे। हे परवा जे काही आमची मोठी स्ट्रीप बॉम्बे टाइम्समध्ये पूर्ण बॉम्बे दिल्ली आणि ठाणा स्ट्रीप येणार आहे मोठी, त्याच्यात सगळ्यांनी मिळून एक चित्र आणि इकडे ज्यांचा बुल आहे उत्तम बाजार सरांचा, त्या बुल म्हणले की हे आपली सुरुवात असेल, आणि त्यानंतर
continue work at Swift promotion of the real Buddha. Vijay. Vijay sir, Vijay sir, Vijay. कारण सगळे असे म्हणले की आता गव्हर्नमेंट शो करतात आणि सोसायटीचं जे इंस्टाग्राम लिंक्डइन फेसबुक त्याच्यामध्ये प्रमोशन सुरू आहे. आमच्या सिस्टमने काढलं एक शो 1 लाख 2 लाख आणि 1 लाख 3 लाख असं इकडे सेल होत आहे. आणि ताटे ताटे आणि योगेश आपले इकडे लोक असतात ते रिपोर्ट करतात की सर बाकी लोक खुश होऊन गेले कारण आपला मेन एम हा आपल्या गॅलरीचे पण सेल व्हायला तर प्रत्येक शो मध्ये म्हणजे एकाच शो गॅप असेल पण आणि सेल करून गेले तो रोजोत्तर परिस्थितीमध्ये कारण आपलं हे आता इथं शो जो लागला आहे हा यांचं प्रमोशन जवळपास 60-70 हजार लोकांपर्यंत ऑलरेडी पोहोचलं. वो वाला कैंसिल हो गया, आउट ऑफ स्टॉक हो गया था. और अभी हाँ चेक करके बताओ. हाँ 30 नंबर तो तुम्हारा 30 ही लगेगा, फिर 34 दे रहा है. मतलब बहुत सारी जगह पे अब आर्ट शो होने लगा है कोविड के बाद से. मतलब बहुत ही रीच बढ़ गई. क्या कहना चाहेंगे सर, क्या वर्ल्ड लेवल पे अगर बात करें आर्ट की तो क्या क्या सिनेरियो है और क्या थॉट प्रोसेस है सर इतने सारे फेस्टिवल के पीछे? अच्छा ऐसा है कि जो हमारी आर्ट एग्जीबिशंस होती है, नॉर्मली आर्ट एग्जीबिशंस तो ऐसे टाइप पे होती है जहाँ पे ढेर सारी क्राउड आए हैं गैलरी में. तो जो भी आर्ट गैलरीज है ऑल ओवर इंडिया और मैं तो कहूँगा ऑल ओवर वर्ल्ड, जब हमारे कोविड का जो पिक पे था, अभी कोविड के तो ढेर सारे पिक आ गए, पिक गए गए, 2-3 बार आए, 2-3 बार गए, कभी लॉकडाउन खुला कभी और लॉकडाउन हुआ. तो ये ऑन ऑफ जो शुरू हो रहा है इसके बीच में जो भी हमें टाइम मिला है, हालांकि अभी जो फिलहाल है जो टाइम बड़ा मिला है, हमारा जो लास्ट
कोविड का जो था वो ओमिक्रॉन के बाद मार्च से तो ऑलमोस्ट खुला है, और अभी तो ज़्यादातर हम देखा जाए तो ये चल रहा है कि गैलरीज और जहाँ क्राउड गैदरिंग होती है वो एक्टिविटी अभी फ्लरिश हो रही है। लेकिन ऐसा है कि आर्ट एग्जीबिशन नॉर्मली जो होती है, हमारा सीजन जो होता है आर्ट का सितंबर टू मार्च होता है, अभी फिलहाल जुलाई अगस्त चल रहा है, सितंबर चल रहा है, तो जुलाई अगस्त सितंबर में थोड़ा सा बिकॉज ऑफ मानसून सीजन वी आर लिटिल बिट लो इन टर्म्स ऑफ एग्जीबिशन, बट अभी खुल रहा है, अभी ऐसा कोई सीजन नहीं बचा है। जब समर में एग्जीबिशन नहीं होते थे, समर में भी एग्जीबिशन हो रहे थे दिल्ली मुंबई बैंगलोर चेन्नई कलकत्ता में, और अभी भी एग्जीबिशन हो रहे हैं। और हमारा जो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का मानसून शो है, इसका पर्पज तो यही था कि बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का मानसून शो, हम तो हर बार बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का बड़ा शो लगाते हैं एनुअल आर्ट एग्जीबिशन, जिसमें यंग और एमर्जिंग आर्टिस्ट आते हैं, बट ये हमारा एफर्ट था कि जो एस्टेब्लिश मास्टर आर्टिस्ट है उनको भी कहीं ना कहीं हमें सम्मान देना चाहिए। तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी ने ये पहले से सोचा था कि एक अलॉन्ग विद द एनुअल आर्ट एग्जीबिशन विच इज़ फॉर द यंग एंड एमर्जिंग आर्टिस्ट, वी शुड हैव सम काइंड ऑफ प्लेटफॉर्म वेयर वी कैन यू नो ऑनर सीनियर आर्टिस्ट, एस्टेब्लिश आर्टिस्ट, मास्टर आर्टिस्ट हु कैन यू नो कम एन एग्जीबिट हियर, बट देन यू नीड टू रिस्पेक्ट द मास्टर आर्टिस्ट। तो ये हमारा जो मानसून शो है, पहली बात तो बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का इन्वाइटेड शो है, तो इसमें 63 आर्टिस्ट हमने इन्वाइट किए हैं, जिन्होंने हर एक आर्टिस्ट ने दो आर्टवर्क भेजे, जिसमें स्कल्प्टर्स है, आर्टिस्ट है, पेंटर है। तो एग्जीबिशन हमारा एक फर्स्ट एफर्ट है कि जो हम लोग बॉम्बे आर्ट सोसाइटी द्वारा एस्टैब्लिश और सीनियर और मास्टर आर्टिस्ट को एक सम्मान दें और उनको इन्वाइट करें। और यहाँ पे जिस प्रकार का हमें प्रतिसाद मिला है, तो हम तो सोच रहे हैं कि दिस शो विल कंटिन्यू नाउ एवरी ईयर, और हर साल मानसून शो में हम लोग ऐसे प्रतिष्ठित एस्टैब्लिश और मास्टर आर्टिस्ट को अलग अलग तरीके से इन्वाइट करते रहे, ताकि इनका काम आर्ट ऑडियंसेस जो हम लोग देखें, मानसून का जो कंसेप्ट है, मानसून तो ऐसा है कि द सीजन इज इटसेल्फ ए ब्यूटीफुल, मानसून हैज बीन यू नो रिमेन्स वन ऑफ द प्राइम इंस्पिरेशन फॉर द क्रिएटिव माइंड्स, वेदर यू टेक यू नो rainbow in the sky, or you can say the completely washed out roads reflecting in the night, and then if you say the streets with the street lights with some kind of reflection, so all this ambience inspire artistic minds, not only the art world, not only the visual art world, but you know every field. आप देख लीजिए कविताएं जो है मानसून पे सबसे ज्यादा कविताएं बनी है। तो मानसून जो है ऐसा ऋतु है जिससे हम लोग इंस्पायर करते हैं, इंस्पायर होते हैं, और हर एक फील इंस्पायर होता है। तो हमारे एफर्ट यही था कि मानसून में यही चित्रकार शिल्पकार को बुलाए और अपनी कलाकृति यहाँ उनको कहें कि भाई प्रेजेंट करिए। तो दिस इज अ वंडरफुल एक्सपीरियंस, एंड देन बॉम्बे आर्ट सोसाइटी वुड लाइक टू कंटिन्यू दिस मानसून शो एवरी ईयर। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच।